Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back to another video. This is your boy Melvin George and you're watching Melvin Honey Vlogs. Guys, आज के vlog में जो AC हमने लिया था उसकी हम unboxing करने वाले हैं। और आप सब जानते हैं कोई चीज़ मैं लूँ और अनबॉक्सिंग ना करूँ तो फिर ऐसा तो नहीं हो सकता ना। तो मेरी कोशिश थी, आज बड़ी सुहानी सुबह है, चिड़ियों की आवाज़ें आ रही हैं, हवाएँ फिजाएँ चल रही हैं, फुल टाइम बहुत मज़ा आ रहा है, सुबह सुबह का वक्त है। तो मेरी कोशिश है कि मैं अनबॉक्सिंग खुद अपने हाथों से करूँ, फिर इंस्टॉलेशन वाला जब आएगा तब फिक्स करेगा इसको। तो फिलहाल अनबॉक्सिंग आपके सामने मैं करूँगा। हमारे पास औजार हमारा आ गया है। अनबॉक्सिंग में आपको दिखाएंगे फर्स्ट लुक हमारा एसी कैसा है, कितना प्यारा है, कितना अच्छा है, कितना सोना है। देखिए, नाम तो बताएं एसी का। एसी का नाम TCL स्मार्ट एयर सॉफ्ट केयर। ये तो ऐसे जैसे मैं खुद इसकी स्मार्ट एयर सॉफ्ट केयर बड़ा सा बड़ा TCL का 1.5 टन का एसी। लेट्स सी कैसा है। ये इनर है। नहीं मैं वाज़ह कर दूँ 1.5 टन मतलब ये नहीं कि इसका वज़न 1.5 टन होता है। 1.5 टन इसकी पावर वगैरह है, 1.5 टन वज़न नहीं। 1.5 टन वज़न बहुत ज़्यादा होता है, उठाने में बहुत वजनी होता है। तो ये 1.5 टन इसकी पावर है। वो बिजली वाले बेहतर जानते हैं कि पावर हो रहा है क्या बिजली के हिसाब से, ना मुझे नहीं पता। इसको पूरे को उठाऊँ बाहर, नीचे सेंटर से पकड़ें, सेंटर से पकड़ के बैलेंस करके अभी ले जाए ऊपर। ये ये आ रहा है ऐसे 0 मीटर। अच्छा, इसके साथ मैं दिखा दूँ आपको, ये तो एक इंडोर एसी है। साथ में इसकी केबल है, वायर, ठीक है जी। फिर इसका एक अदद रिमोट है। फिर इसके साथ साथ इसमें इससे कुछ ग्रिप्स हैं, इसके कह सकते हो एडजस्टेबल रबर्स हैं। केबल कवर है। केबल कवर है और इसका एक मैनुअल है। स्प्लिट टाइप एयर कंडीशनर इंस्ट्रक्शन मैनुअल, और इसके स्क्रू हैं, रिमोट के बैटरी भी है। इसका 1 मिनट थोड़ा सा ऊपर उठाएं, नीचे प्लग फंसा हुआ है, नीचे प्लग जो है उसको सीधा करें। कुछ ऐसा दिखेगा, उसको हम ऐसे रख नहीं सकते, ये हैंग होती है, ऐसा दिखेगा। शॉर्ट असल आगे पढ़ो। तो ये हमारा इंडोर यूनिट हो गया। सुबह का टाइम है लेकिन गर्मी नहीं भी है। DC इन्वर्टर, एंड द शॉर्ट का एंड होता है ना, जो एकदम टाइम में होता है।
अभी हम आउटडोर वीडियो खाएंगे वीडियो पर अब आया ठीक है। थोड़े उत्तर आता सोच रहे थे तू पाता क्यों बोलते चाह रहे ना फिर उत्तर आता नहीं अजय रहने उठे रहने अजय इन पहले ओपन कर। अभी अनबॉक्सिंग करेंगे हम आउटडोर यूनिट की दिखाते हैं आपको कैसा है। Happy birthday to this AC। बात तो इसकी काफ़ी पहले हो गई थी जब ये बना था, नहीं अभी कर रहे हैं। ऐसे निकलेगा, इसको हमें ऐसे उठाना है। ओके, इतनी मेहनत के बाद अभी हम आपको जो इसका आउटडोर है वो ओपन करके दिखाएंगे। देखिए इसकी अभी ओपनिंग होने जा रही है। इसके साथ इसके ड्रेनेज पाइप भी हैं जहाँ से इसका कंडेंसर का पानी जो है वो ड्रेन आउट होता है। ये इसकी पाइपिंग आ गई। वाह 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 वाह, मैं फर्स्ट टाइम एसी की ओपनिंग कर रहा हूँ और बड़ा एक्साइटेड हूँ। इसकी पाइपिंग हो गई, साथ में कॉपर पाइपिंग। ये रहा हमारा एसी का लुक। आउटडोर आप वो देख सकते हो वो ख़राब है, मैं ये नहीं कहूँगा वो कंपनी ख़राब है, वो अच्छा चल गया हमारा, अच्छी टाइमिंग से चला। तकरीबन 4-5 साल चल गया वो। तकरीबन 10 साल। अच्छा, तो तकरीबन ये हमारा 9 से 10 साल चला है इसी, बड़ा अच्छा वो भी चला। तो हम चाह रहे थे कि कंपनी चेंज करें, देखिए मामला कुछ और भी ट्राई करें नया। तो प्रेजेंटली हमारे पास जो एसी जो मार्केट में अवेलेबल था, आपने देखा पिछले ब्लॉग में, तो ये मिला हमें TCL का DC इन्वर्टर जो कि 1.5 टन का है। और क्या था उसका, फ्रेश एयर कूल एयर, तो इसका स्मार्ट एयर सॉफ्ट केयर, DC इन्वर्टर स्मार्ट एयर सॉफ्ट केयर। तो खुदा का शुक्र हो, बड़े अच्छे से हमने ये बाय कर लिया और हम इसको इंस्टॉल करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाएंगे हम इसको इंस्टॉल करना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए ब्लॉग के साथ, नई किसी अनबॉक्सिंग के साथ। तब तक ये अपना बहुत सारा ख्याल रखें। थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो और थैंक्स फॉर सब्सक्राइबिंग। जितने लोगों ने सब्सक्राइब किया थैंक यू सो मच। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दैट इज़ मेल्विन हनी ब्लॉग्स। थैंक यू जी, बाय बाय।